बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए बहुत ही मज़े के 5 से 6 इजी स्नैक्स लेके आए हैं। शाम की चाय के साथ बना सकते हैं आप इनको, या साइड डिश के तौर पे, या मेहमान आ जाएं तो उनके लिए शाम को इवनिंग स्नैक्स के तौर पे, और सबसे बढ़ के बच्चों के लंच बॉक्सेस के लिए तो बहुत ही आइडियल रेसिपीज़ हैं। सारी की सारी बहुत ही आसान और थोड़ी सी चीज़ों के साथ बनने वाली ये तमाम रेसिपीज़ आपके पूरे हफ्ते के लिए काफ़ी हैं, और इनको आप बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है आप सबके लिए। आज हम क्रिस्पी चिकन पिज़्ज़ा रोल एप्स बना रहे हैं। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, और शाम की चाय के साथ तो बहुत ही लजीज, क्रिस्पी, क्रंची, इतने टेस्टी आपको पिज़्ज़े का फ्लेवर आएगा। 2 टेबलस्पून जितना ऑयल लेकर उसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डाल लेंगे और इसको हम सौते कर लेंगे। इसमें मैंने 1 हरी मिर्च भी ग्राइंड की हुई थी। अब ये चिकन टिक्का के चंक्स हैं मेरे पास, ये भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए, और इसके साथ हमने प्याज चॉप किया हुआ था वो शामिल कर दिया है। आंच हमारी जो है मीडियम टू हाई फ्लेम पे है। साथ ही अब इसमें ओरिगेनो, ब्लैक पेपर और रेड पेपर जो है वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, इसको पिज़्ज़ा का इफेक्ट देने के लिए। टमाटर भी शामिल कर देंगे, टमाटरों के बीज निकाल के तो छोटे छोटे इसके क्यूब्स काटे हुए हैं। शिमला मिर्च भी इसमें शामिल कर देंगे, ये भी छोटे छोटे पीस काटे हुए हैं हमने। 1 शिमला मिर्च है, 1 टमाटर है और 1 ही प्याज है। अब ये इसमें पिज़्ज़ा सॉस मैं इसमें शामिल कर रही हूँ, और अच्छी तरह से इसको मिक्स करके भून लेते हैं। मीडियम टू हाई फ्लेम पे है। अब 10 मिनट इसको ठंडा होने रखते हैं। ये मैंने इसमें अब बॉयल चिकन तकरीबन हाफ कप जितना ऐड किया है। इस तरह से अपने चम्मच से अब इसको सारे को मिक्स कर देना है। चलिए, ये आपके रोल अप्स के लिए बेहतरीन सा मिक्सचर हमारा तैयार है। ठंडा करते हैं थोड़ी देर। अब ये देखें, मैंने 10 मिनट इसको मज़ीद दिए हैं, और इसके बाद अब इसके रोल बनाएंगे हम झटपट फटाफट से। आप साइज़ कोई भी रख सकते हैं इनको। फिंगर रोल्स अगर आपने एपेटाइज़र बनाने हैं कोई पार्टी वगैरह के लिए 1 बाइट, तो आप छोटे छोटे बना लें, और या रेगुलर बनाने हैं तो आप इस तरह इतना साइज़, बस नॉर्मल बहुत अच्छा है, बस इतना साइज़ रख के तो इसी तरह से बनाने हैं। मैं दूसरा भी बना के तो आपको दिखाती हूँ। इस तरह से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही फ्लेवरफुल बनते हैं। अगर आपने इसको मज़ीद अच्छा करना है तो आप इसमें मोज़रेला चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, उससे इसका टेस्ट जो है वो मज़ा दुबाला हो जाएगा। ये देखें, इतना साइज़ मैंने रखा है। अब ये अंडा 1 फेंट लिया है हमने, और इसके साथ हमने ब्रेड क्रम्स रखे हुए हैं, फ्रेश ब्रेड क्रम्स हैं। अब अंडा जो है मैंने इसमें 1 चम्मच मैदा भी शामिल किया है। मैदा शामिल करने से ज़रा ये इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक हो गई है अंडे की। इस तरह से आपने एग वॉश कर लेना है इसको, यानी कि अंडे की कोटिंग, और अब इसके ऊपर ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करके तो इसको आपने फ्राई कर लेना है। आप इनको 1 हफ्ते के लिए फ्रिज में और 15 से 20 दिन इजीली ये फ्रीज़र में भी आप रख सकते हैं। जिप लॉक बैग में आप फ्रीज़र में रखिएगा तो बहुत ही शानदार रहते हैं। जब आपने निकालने हुए आधा घंटा आपने इनको फ्रिज में रखा, और इसके बाद आप इनको फुल हीट में बॉयल, जब बबलिंग पे आता है ऑयल, उसमें आप फ्राई कर लें। अब ये देखें, मैं इनको फ्राई कर रही हूँ। झटपट फटाफट से ये तैयार हो जाएंगे। अब हाई फ्लेम पे है हमारा, क्योंकि सारी चीज़ें तो पकी हुई हैं इसमें, सिर्फ हमने इसको क्रिस्पी कलर, क्रंची देना है। ये देखें कितना खूबसूरत इसका कलर आ गया है। तो आपने भी इनको गोल्डन होने तक क्रिस्पी करने हैं, और इसके बाद आपने सर्व कर देना है गरम गरम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम चिकन टोस्ट बना रहे हैं, बहुत ही मज़े के बच्चों के लिए नाश्ते की रेसिपी। सबसे पहले आपने 2 चम्मच जितना ऑयल ले लिया एक सॉस पैन में, और लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया 1 चम्मच जितना। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमारा सॉस पैन हमने पैन रखा हुआ है। थोड़ा सा सौते करेंगे लहसुन अदरक को, और 1 कप चॉप किया हुआ ऑनियन, या आप 2 बड़े ऑनियन चॉप करके डालेंगे। नमक, ओरिगेनो, ज़ीरा, हल्दी, रेड पेपर 1 चम्मच जितना ये शामिल कर देंगे इसमें। बहुत ही झटपट ये स्प्रेड बन जाती है। इसको आप बना के रख सकते हैं सैंडविचेस वगैरह के लिए भी, फिलिंग किसी में भी कर सकते हैं, बच्चों को पराठा रोल में भी बना के दे सकते हैं, सैंडविचेस वगैरह में भी। और 1 हफ्ते के लिए तो बेहतरीन ये फ्रिज में रखी जा सकती है। अब 2 कप हमने चिकन जो है, चिकन का कीमा बॉयल किया हुआ वो डाला है। उसमें हमने 3 हरी मिर्चें जो थी वो भी डाल के पीस ली थी। अब मैं इसके अंदर चिकन पाउडर 3 चम्मच और 3 चम्मच ही मैदा डाल के तो अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दूँगी। मैदे से इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी, और चिकन पाउडर से इसका फ्लेवर जो है वो डबल टेस्टी हो जाएगा। चिकन पाउडर जो है ऑप्शनल है, अगर आप ना भी डालें। इसके अलावा ये लेमन जूस और केचप 2-2 चम्मच जितनी मैंने इसमें ऐड कर दी। बहुत ही टेस्टी ये फिलिंग बनती है, यकीन जानिए। आप बहुत सी चीज़ों में इसको, इवन अगर आप
बाइंडिंग करके कटलेट्स भी बना लें इसके, तो वो भी बहुत टेस्टी बनते हैं। इसके कटलेट्स इंशाल्लाह मैं जल्दी आपको बनाने सिखाऊंगी। चलिए अब इसको ठंडा करके साइड पे कर लेते हैं। इस तरह चम्मच से अब इवनली कर लेना है आपने सारा मिक्स। झटपट सिर्फ ये 3 से 4 मिनट में हमारी फिलिंग तैयार हो गई है। ये देखें इसकी बाइंडिंग कितनी ज़बरदस्त है। यही फिलिंग जो है वो चिकन पैटीज़ में भी आप डाल सकते हैं, और बच्चों का मिनी पिज़्ज़ा अगर बनाना चाहें तो उसके ऊपर भी फिलिंग लगा के तो मोज़रेला चीज़ डाल दें, बहुत ही मज़े का बनेगा। अब ये देखें ये ब्रेड के ऊपर इस तरह आपने इसको ये फिलिंग को फैला देना है। इस तरह से मैंने ट्रायंगल्स काटे हुए हैं, आप इस तरह स्क्वायर भी रख सकते हैं। अब आपने फटाफट से इसको ब्रेड क्रम्स लगाए और साथ ही आपने एग वॉश करके इसको एग की कोटिंग करके तो बस फटाफट से एग में डिप करके तो ब्रेड क्रम्स लगा के आपने इस तरह से इसको बना के रख लेना है और झटपट बस फ्राई करना है। आप शाम को भी बना के रख सकते हैं और सुबह लंच बॉक्स में बच्चों को देने के लिए झटपट आप इनको सिर्फ फ्राई कर सकते हैं। ये देखें मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर आपने इनको फ्राई करना है, क्रिस्पी होने तक आप इसको टर्न नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं होंगे और ऑयल जो है इनमें अब्जॉर्ब हो जाता है बहुत ज़्यादा अगर आपने आंच हल्की की हो। चलिए ये देखिए जितने भी मेरे इस पैन में आ सकते हैं मैं इसमें डाल के तो इनको क्रिस्पी कर रही हूँ। इस बाद में आपको इनको काट के भी दिखा देंगे, अंदर से बहुत ज़बरदस्त फीलिंग होती है। स्लाइस जो है एक मैंने इसके ऊपर रखा है और एक स्लाइस जो है सैंडविचेस की तरह मैंने इनको दरमियान में बाइंडिंग कर दी है इसकी फिलिंग की। आप रोल की तरह भी इनको बना सकते हैं, ट्रायंगल्स भी बना सकते हैं, नगेट्स की तरह भी बना सकते हैं, जिस तरह भी आपको आसानी लगे आप इस फिलिंग को यूज़ कर सकते हैं। मैं इस फिलिंग से आपको इंशाल्लाह 2-3 चीज़ें मज़ीद भी बनानी सिखा दूँगी, जो कि आप बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं या हस्बैंड्स वगैरह को टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, या शाम की चाय के साथ भी आप इसको फ्राई करके मेहमानों के आगे या ख़ुद भी इंजॉय कर सकते हैं। चलिए ये हमारे तैयार हैं, तो डिश आउट करके आपको फाइनल लुक दिखा देते हैं इसकी। ये देखें क्रिस्पी एंड क्रंची हमारे ये बाइट्स तैयार हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम चिकन फिंगर्स या चिकन चीज़ स्टिक्स आप जो भी कह लें इनको घर में बनाना सिखा रहे हैं। आप शाम की चाय वगैरह के साथ या बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं। इसके लिए आपने ऑयल 2 टेबल स्पून ले लेना है और इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट 1 चम्मच डालेंगे हम। थोड़ा सा सौते करेंगे इसको, मीडियम टू हाई फ्लेम पे आपने आंच रखनी है। जो ही हमारा लहसुन अदरक थोड़ा सा खुशबू देने लगा तो हमने इसमें एक प्याज शामिल कर दिया, नमक, ओरिगेनो, ज़ीरा, हल्दी और लाल मिर्च 1-1 चम्मच जितना हमने टीस्पून जितना हमने डाला है और इसको फटाफट से मिक्स कर रहे हैं हम। 2 से 3 मिनट आपने अच्छी तरह से इसको भून लेना है। चलिए अब इसके अंदर हम चिकन का कीमा शामिल कर रहे हैं। 2 कप जितना बॉयल किया हुआ है उसमें हमने हरी मिर्चें भी डाल के तो साथ ही इसको ग्राइंड कर लिया है। 3 हरी मिर्चें हमने डाली थी। अब इसके अंदर हम चिकन पाउडर शामिल कर रहे हैं 3 टेबल स्पून, और 3 टेबल स्पून ही हम इसमें मैदा शामिल कर रहे हैं। इससे ये इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी हो जाएगी और इसका फ्लेवर जो है चिकन पाउडर से बहुत टेस्टी हो जाएगा। चिकन पाउडर आप डालना चाहें या ना डालना चाहें आप पे डिपेंड करता है। इसके अलावा यखनी थोड़ी सी डाली है, टमाटो केचप 2 से 3 चम्मच जितनी डाली है, थोड़ा सा इसको फ्लेवर मज़ीद टेस्टी देने के लिए। और अब आंच बंद करके तो बस अपने फटाफट से इसको मिक्स करना है। देखें कितना अच्छा ये बाइंड हो रहा है, तो इससे बहुत अच्छे हमारे फिंगर्स जो हैं बहुत अच्छे तैयार होंगे। जो ही ये ठंडा होगा तो फिर इसके अंदर हम चीज़ जो है मोज़रेला चीज़ वो ऐड करेंगे। चलिए इसको ठंडा करते हैं। ये देखें ये ठंडा हो गया तो इसमें हमने चीज़ जो था वो स्लाइसिस वाला चीज़ ये इस तरह का ये मैंने इसमें डाल दिया है। तकरीबन 3 से 4 स्लाइसिस डाले हैं। आप जितना आपको ज़रूरत है आप इसमें मोज़रेला चीज़ ऐड कर सकते हैं और अच्छी तरह से दोबारा से मिक्स कर लें। याद रखें जब आपने मोज़रेला चीज़ ऐड करना है तब ये आपकी फिलिंग जो है ये थोड़ी ठंडी होनी चाहिए। आप फ्रिज में भी रख सकते हैं आधा घंटा, उसके बाद आप इसमें मोज़रेला चीज़ ऐड कीजिएगा। तो मोज़रेला चीज़ के बगैर भी बना सकते हैं आप, उससे भी ये बहुत ही मज़े के फिंगर्स बनेंगे इंशाल्लाह। ये देखें अब इसका क्या करना है आपने, देखें इस तरह से जैसे कबाब होते हैं या फिंगर्स बनाते हैं इस तरह से आपने इनको शेप दे लेनी है। ये देखें इस तरह से, इस तरह मैं बना के सारे रख लूँगी। ये आप देख रहे हैं साइडों से भी आपने इनको अच्छी तरह से इनकी शेप खूबसूरत सी देनी है। इनको आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। फ्रीज़र में अगर आपने रखना है तो एक पहले ट्रे में आप रख के इनको फ्रीज़ कर लें 8 से 10 घंटे। उसके बाद आप किसी जिपलॉक बैग में डालेंगे तो बहुत आपके आराम से 1 महीना चल जाएंगे। अब ये मैंने सारे बना लिए हैं। तो अब आपने इनकी कोटिंग करनी है। एक अंडा लेकर इसमें थोड़ा सा हमने 1 चम्मच जितना मैदा डाला है और थोड़ा सा जर्दा कलर डाला है
और ब्रेड क्रम्स हमने घर में जो ब्रेड बच जाती है उसके एजेस वगैरह, तो उनसे ब्रेड क्रम्स बना लिए। तो इसको अब हम ब्रेड क्रम्स कोटिंग करेंगे। पहले अंडे की कोटिंग की हमने। इसको मज़ीद अगर आपने स्पाइसी करना है तो आप अंडे के अंदर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, तो इससे बहुत ही मज़े का इसका बाहर का जो क्रंच है वो भी बहुत क्रिस्पी और टेस्टी हो जाएगा। ये देखें, इस तरह से आपने कोटिंग करके थोड़ी सी इसको लंबी शेप दे देनी है फिंगर्स की तरह। ये देखें इस तरह। बस ये हमारे बेहतरीन से चीज़ फिंगर जो हैं, चिकन चीज़ फिंगर, ये बिल्कुल परफेक्ट बन गए हैं। इस तरह से मैं सारे बना लूँगी। अब हमने इनको डीप फ्राई करना है। चलिए इनको बना के अब डीप फ्राई करना शुरू करते हैं। ये देखें, इस तरह से हाथ से शेप देके आप थोड़ा सा लंबा कर लेंगे इनको, और आपने हाई फ्लेम के ऊपर इनको फ़ौरन से आपने फ्राई करना है। 1 से 2 मिनट में ही ये फ्राई हो जाते हैं, क्रिस्पी हो जाते हैं। तो निकाल लें आप, क्योंकि आपने इनमें चीज़ की फिलिंग की हुई है, इस वजह से आपने बहुत हाई फ्लेम पे इनको निकाल लेना है साथ साथ ही गोल्डन होने पर। ये देखें, इस तरह से हो गए। मैं इनको निकाल लेती हूँ। ये देखें कितने ज़बरदस्त हमारे फिंगर्स माशाल्लाह तैयार हैं। बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं आप। मैं इनको खोल के भी दिखाती हूँ एक आपको। ये देखें कितना ज़बरदस्त इसमें मेल्ट हुआ है, चीज़ आपको नज़र आ रहा होगा। तो बहुत ही जूसी, आप जितना मर्ज़ी चीज़ डालना चाहें ये आप पे डिपेंड करता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये चीज़ फिंगर्स, और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्रिस्पी चिकन पोटैटो बॉम्ब्स बना रहे हैं शाम की चाय के लिए। बहुत मज़े की इसके लिए आपने बॉयल पोटैटोज़ ले लेने हैं। आलू तकरीबन 2 कप हमने लिए हैं, आधा किलो जितने आलू हैं मैश किए हुए हैं। इसके बाद हमने चिकन बॉयल ले लेना है, श्रेडिड किया हुआ, ये भी 2 कप इसमें जाएगा। इसके बाद धनिया और पुदीना थोड़ा थोड़ा सा इसमें डालेंगे, 2-2 चम्मच जितना आप समझ लें। अब ये चाट मसाला इसमें मैं ऐड कर रही हूँ, नमक, लाल मिर्च, सूखा धनिया, तदर मिर्च जो रेड वाली चिली फ्लेक्स होते हैं वो 1 चम्मच, और हल्दी तकरीबन 1/4 टीस्पून जितनी मैंने ऐड की है। बाकी सारी चीज़ें 1-1 चम्मच। आपकी मर्ज़ी है, आप स्पाइसी टेस्ट भी कर सकते हैं। चाट मसाला ज़्यादा कर लीजिएगा अगर आप स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं। अब थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स डालेंगे इसको अच्छा सा बाइंडिंग देने के लिए। सबको बहुत अच्छी तरह से आपने मिक्स करके, तो आधा घंटा आपने इसको फ्रिज में रखना है ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए। इससे फिर आपके ये बॉल बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे। ये देखें, इस तरह से बॉल बना लेने हैं आपने। मैंने ये देखें आपको दिखाने के लिए बॉल जो हैं सारे तैयार कर लिए हैं। अब ये बॉल लेकर आपने तो अंडे में डिप किए। अंडा हमने फेंटा हुआ है, और अंडा जब भी मैं फेंटती हूँ इसमें 1 चम्मच मैदा लाजमी डाल देते हैं, उससे इसका जो थिकनेस अच्छी आ जाती है और बाइंडिंग बहुत अच्छी हो जाती है। ब्रेड क्रम्स में भी इसको रोल कर लें अच्छी तरह से, और इस तरह से रोल कर करके आप इनको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। फ्रिज में अगर रखना चाहें तो आप 3 से 4 दिन आसानी से रख सकते हैं, और फ्रीज़र में आप आसानी से इसको 15 से 20 दिन के लिए रख सकते हैं। बॉल्स को आपने पहले अंडे में डिप किया। अंडा अगर नहीं भी लगाना चाहें तो आप 2 चम्मच मैदा और आधा कप दूध लेकर उसका बैटर बना के उसमें भी आप इनको डिप करके फिर ब्रेड क्रम्स लगा सकते हैं। ये देखें, सारे ही हमने इस तरह से बना लेने। बहुत ही ज़बरदस्त हमारे ये देखें पोटैटो बॉम्ब्स तैयार हैं। तो इनको अब गरम गरम ऑयल में डीप फ्राई करेंगे। कढ़ाई में हमने तेल गरम होने के लिए रखा हुआ था। फुल बबलिंग पे हमारा ऑयल है। आपने जस्ट इनको क्रिस्पी करना है क्योंकि सारी चीज़ें तो पकी हुई हैं, बस इनको कलर देना है और क्रिस्पी करके आपने निकाल लेना है। ये देखें, 2 से 3 मिनट में बेहतरीन हमारे क्रिस्पी और क्रंची पोटैटो चिकन बॉम्ब्स तैयार हैं। बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं, या बच्चों को स्कूल आफ्टर स्कूल स्नैक्स के तौर पे दे सकते हैं, या मेहमानों को शाम की चाय के साथ दे सकते हैं, या एज अ एपेटाइज़र पार्टी के लिए आप इनको बना सकते हैं साइड डिश में। बहुत ही टेस्टी फ्लेवरफुल बनते हैं। ऊपर से थोड़ा सा आप इनके ऊपर केचप भी लगा सकते हैं अगर केचप लगाना चाहें या मेयोनीज़ लगाना चाहें। अस्सलाम वालेकुम। आज हम ओपन चीज़ सैंडविचेस बच्चों के लंच बॉक्सेस के लिए थोड़े से नया आइडिया लेकर आए हैं। तो पहले मैंने चीज़ सॉस बनाई हुई है, इसकी मैंने ये रेसिपी सारी शेयर कर दी है, आप देख लीजिएगा। होममेड चीज़ सॉस हम पहले भी बनाना सिखा चुके हैं। चीज़ सॉस तकरीबन मैंने ये 1/2 कप जितनी इसमें ऐड करूँगी। अभी गर्म है, देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी चीज़ सॉस है। इसके अलावा इसमें टमाटो केचप जाएगी, मेयोनीज़ जाएगा। केचप तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून है, मेयोनीज़ भी 2 से 3 टेबल स्पून है। आप अपने जितनी आपको रिक्वायरमेंट है ले सकते हैं। काली मिर्च है थोड़ी सी, और ये चिकन, कैबेज और गाजरें कद्दूकश हैं। वेजिटेबल्स आप अपने जो भी आपको पसंद हैं, वो ये आपके बच्चे पसंद करते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। चलिए बस इनको झटपट से मिक्स करते हैं। सबसे पहले वेजिटेबल्स जो हैं वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। एक बाउल ले लें आप। सुबह नाश्ते के लिए आप इसको शाम में बना के रख सकते हैं, और सुबह अपने बच्चों को लंच बॉक्स देना है तो जस्ट आपने इनको
पैटी बना के तो इनको तवे पे आपने फटाफट से बना लेना है, जिस तरह से मैं बनाऊंगी। अब ये देखें, सब सारी चीज़ें जो हैं वो आपने बस मिक्स कर देनी है। ये चिकन और कैबेज और कैरेट, ये काली मिर्च इसमें शामिल कर दी मैंने। अब इसमें मैं मेयोनीज़ ऐड कर रही हूँ, तकरीबन 2 टेबलस्पून जितना मेयोनीज़ था वो मैंने ऐड किया इसमें। बहुत चटपटा, बहुत ही फ्लेवरफुल ये बनते हैं। और केचप भी इसमें 2 टेबलस्पून जितनी ऐड कर दी। इसमें मेन इंग्रेडिएंट जो है हमारा चीज़ सॉस है, और चीज़ सॉस हम थोड़ा सा ज़्यादा डाल लेंगे। चीज़ सॉस तकरीबन हाफ कप जितना मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ। इससे इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का हो जाएगा। अभी आपको इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी रनी लग रही होगी, ये देखें नरम। तो इसको आपने आधा घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। एज़ इट इज़ जिस तरह ये अभी आपको नज़र आ रही है फिलिंग, इसको आप सैंडविचेस वगैरह पे भी लगा के तो बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं। लेकिन हम अभी इसके पैटीज़ बना रहे हैं, तो चलिए इसको आधा घंटा रखते हैं। अब ये ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हमने, और ये हमारा अमेज़ा भी ठंडा हो गया। अब ये देखें, आपने ब्रेड का स्लाइस लिया, उसके ऊपर आपने इस तरह से दबा दबा के कांटे की मदद से या हाथ से आपने इसको प्रॉपर शेप दे देनी है। मैंने इसमें थोड़ा सा चिकन एक्स्ट्रा ऐड किया है, बाद में दोबारा से आप चिकन अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। चलिए ये देखिए, इस तरह से बना के अब एक अंडा फेंट लीजिएगा। अब उसमें आपने इस तरह इसको सिर्फ एक साइड से डिप किया, और आपने इनको बना के साइड पे रख लेना है। तवे पे आपने सिर्फ 2 चम्मच ऑयल डाला, और हाई फ्लेम पे आपने तवे को गर्म करना है, और झटपट आपने इसके बच्चों के लिए ओपन पैटी सैंडविचेस जो हैं वो बना लेने हैं। ये देखें, दोबारा से एक और बना लेते हैं। ये देखें, इस तरह से फिलिंग आपने ब्रेड के ऊपर रखी, हाथों से प्रेस कर दिया, और ब्रेड में आपने डिप करके तवे के ऊपर आपने, आप सॉसपैन में भी इसको शैलो फ्राई कर सकते हैं, लेकिन सुबह नाश्ते में झटपट अगर आपने बच्चों को लंच बॉक्सेस में देने हैं तो आप तवे पे भी बना सकते हैं। ये देखें, एक साइड से गोल्डन हो गए तो मैंने दूसरी साइड टर्न कर दी। सिर्फ 2 चम्मच ऑयल आपने इसमें डालना है, और हाई फ्लेम के ऊपर आपने झटपट इनको बना लेना है। बहुत ही कड़क, क्रिस्पी और फ्लेवरफुल आपके ये ओपन चीज़ सैंडविचेस या चीज़ पैटीज़ बन गए हैं। तो ज़रूर इंजॉय करें। आप इनको एज आ इवनिंग स्नैक्स के तौर पे शाम की चाय के साथ भी बना सकते हैं, और बच्चों को लंच बॉक्सेस में दे सकते हैं, या बच्चे जब घर आते हैं स्कूल वगैरह से तो उस वक्त भी आप दे सकते हैं। ये देखें इसका फाइनल लुक कितने खूबसूरत, दूसरी साइड भी कड़क क्रिस्पी, ब्रेड वाली साइड। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। बहुत ही फ़ायदेमंद ये सारी रेसिपीज़ हैं, और थोड़ी सी यूनिक स्टाइल में हैं। आप इनमें इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो अपने अंदाजे से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बच्चों को भी खुश रखिए, बच्चों को भी बना के दीजिए, फैमिली को भी इंजॉय कराइए, और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। फिर इंशाल्लाह से किसी और टॉप 5 रेसिपीज़ के साथ हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।